जंगल में ये आवाज आपकी जान भी ले सकती है। जो सुनाई दे तो तुरंत भाग जाना। नंबर 3, सबसे पहले अगर आप जंगल में किसी तालाब के आसपास हो और आपको ये आवाज सुनाई दे तो वहाँ से जितना दूर हो सकता है भाग जाओ, क्योंकि वो एक क्रोकोडाइल की आवाज थी जो आपके आसपास ही मौजूद था, जो कभी भी बाहर निकल सकता था। नंबर 2, अगर आप किसी घने जंगल में घूम रहे हो और आपको ये प्यारी सी आवाज सुनाई दे तो तुरंत वहाँ किसी पेड़ पर चढ़ जाओ। और हाँ, इसे इंसानों की आवाज समझने की गलती बिल्कुल मत करना, नहीं तो वो आपकी आखिरी गलती होगी, क्योंकि वो एक हाइनास ग्रुप की आवाज थी जो कि एक दूसरे से बोल रहे हैं कि उनका अगला शिकार यानी कि तुम मिल चुके हो। नंबर 1 देखने से पहले अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं भी तो देखो कितने लोग अपनी माँ से सच्ची प्यार करते हैं। नंबर 1, फाइनली इस आवाज को सुनने के बाद तो आपका जिया करने लगेगा। दरअसल ये एक हिपोपोटेमस का साउंड था जिसके इलाके में आपने कदम रख दिया है। आपके साथ क्या करना है ये वही तय करेगा।